आप प्रेग्नेंट हैं और आपको हो गया है कोल्ड एंड कफ। अब क्या करें? क्या ये कोल्ड एंड कफ बढ़ता जाएगा? कैसे आप इसको सही करें? क्या ये आपके बच्चे को किसी तरीके से हार्म पहुंचा सकता है? उसके बारे में आज हम बात कर रहे हैं, क्योंकि जो कोल्ड एंड कफ होता है ना, उसको कंट्रोल करना समय पे ही बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अदरवाइज ये समय के साथ साथ बढ़ता भी जाता है और हम लोगों को चिंता होती है कि कहीं हमारे बच्चे को इससे किसी भी तरीके का नुकसान ना पहुंचे। तो आज इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है दीक्षा एंड यू आर वाचिंग मी ऑन प्रेगनेंसी केयर इंडिया। आपकी बॉडी जो है ना, दैट इज द वंडरफुल मशीन, इट्स अ ब्यूटीफुल मशीन, और गॉड ने इसको सबसे बेस्ट जो चीज़ बनाई दैट इज ह्यूमन। जब आप प्रेग्नेंट होते हो तो आपकी बॉडी में एक और बॉडी होती है, एक बेबी होता है। इसको अटैक ना करे आपकी बॉडी, इसलिए आपकी बॉडी अपने आप का जो इम्यूनिटी है वो लो कर देती है। इस वजह से क्या होता है कि आप बहुत जल्दी जल्दी बीमार पड़ते हैं। आपको कोल्ड एंड कफ बहुत जल्दी होता है, आपको रैशेस या छोटे छोटे इन्फेक्शंस जो है वो बहुत ही फ्रीक्वेंटली होने लगते हैं। लेकिन इनको क्योर किया जा सकता है, लेकिन अगर आपको सही टाइम पे आपको एक्शन लेना पड़ेगा। कुछ कुछ चीज़ें भी आपको ध्यान रखनी जो कि मैं अभी आपको बताऊंगी। तो अगर आपको थोड़ा बहुत कोल्ड एंड कफ रहता है तो इससे आपके बच्चे को किसी भी तरीके का नुकसान नहीं होगा, किसी भी तरीके का हार्म आपके बच्चे को इससे नहीं देखने को मिलेगा, अनटिल एंड अनलेस ये आपका कोल्ड एंड कफ काफ़ी सीवियर हो गया है या बहुत समय तक चल रहा है। कोल्ड एंड कफ के साथ साथ आपको हाई फीवर रहने लगा है, आपको खाना खाने का मन नहीं कर रहा, आपको बहुत ज़्यादा वीकनेस हो रही है, बहुत ज़्यादा चक्कर आ रहे हैं, ये सब मेजर प्रॉब्लम अगर आपको नहीं हो रही है तो कोल्ड एंड कफ आपके बच्चे को बिल्कुल भी तकलीफ नहीं पहुंचा सकता। क्योंकि बच्चा जो है वो बहुत ही ज़्यादा सेफ रहता है अम्नियोटिक सैक में, और साथ साथ उसको जितने भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो प्लेसेंटा के थ्रू मिलते रहते हैं। बच्चे को बस ऑक्सीजन की सप्लाई प्रॉपर होती रहे, बच्चे को किसी भी तरीके का कोई हार्म नहीं होता है। अब ऑक्सीजन को अच्छे से बनाए रखने की ज़रूरी है कि आपके खुद को हाई फीवर वगैरह ये सब चीज़ें नहीं हो, जो कि मैंने जस्ट अभी पहले आपको बताई। ये सब चीज़ें नहीं है तो आप कोल्ड एंड कफ की वजह से आपको ज़्यादा फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको जैसे ही लगता है ना कि आपके घर में किसी भी मेंबर को कोल्ड एंड कफ है, तो आप अपने लिए प्रिकॉशंस पहले से ही लेना स्टार्ट कर दीजिए। क्योंकि घर में किसी को अगर कोल्ड एंड कफ, वायरल फीवर कुछ भी है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि प्रेग्नेंट लेडी को भी वो जो सिम्टम है वो जल्दी ही देखने को मिलेंगे। तो आप इसको प्रिवेंशन के लिए क्या कर सकते हैं, आप गुनगुना पानी पीते रहिए। उस पर्सन से जो भी फैमिली का मेंबर है जिसको भी कोल्ड एंड कफ हुआ है, उससे थोड़ा सा डिस्टेंस बना के रखिए, थोड़ा दूरी पे से बात करिए, ठीक है। उनको सेपरेट रूम में रहने दीजिए, आप सेपरेट रूम में रहिए, ये तो आपको करना ही है। आप सबसे हल्का सा गुनगुना पानी भी ले सकते हैं। अपने ही मन से कोई भी नॉर्मल मेडिसिन आपको नहीं लेनी है। हो सकता है आप ये सोचे कि मैं पहले तो मुझे खांसी होती थी तो मैं ये मेडिसिन ले लेती थी या कुछ भी ऐसी चीज़ें मैं इनटेक कर लेती थी। प्रेगनेंसी के समय में आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है। प्रेगनेंसी में बहुत सारी मेडिसिन का मना करते हैं, ऑलमोस्ट 90% मेडिसिन ऐसी हैं जिनको खाने के लिए मना किया जाता है। तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करिए अगर आपको कोई मेडिसिन लेनी है। अब जब भी आपको कोई भी ऐसा लगता है कि मुझे सिम्टम्स थोड़े थोड़े महसूस होना शुरू हो रहा है, तो आप होम रेमेडीज तुरंत कर लीजिए। आप गुनगुना पानी पीना स्टार्ट कर दीजिए। आप थोड़ी सी जो डाइट है अपनी गरम गरम लेना शुरू कर दीजिए। ठंडा खाना मत खाइए, गरम खाना खाइए। स्टीम ले लीजिए, स्टीम आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ करेगा। स्टीम बाथ ले सकते हैं, वो भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। साथ ही साथ हाइड्रेशन रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब भी हम बीमार पड़ते हैं ना, अपने आप ही आप कोशिश करिए कि पानी ज़्यादा पीने लगिए, और कुछ भी नहीं करेंगे तो भी आप देखेंगे आपकी जो वो सिम्टम्स है ना वो बहुत ही जल्दी सबसाइड होने लगेंगे, आपके सिम्टम्स कम हो जाएंगे और आपकी तबीयत ठीक हो जाएगी। आप हनी वाटर भी ले सकते हैं, हल्के से गुनगुने पानी में, बहुत गर्म नहीं, बहुत ही हल्का सा गुनगुना पानी, और उसमें शहद मिला के पी सकते हैं। ये भी आपकी जो सोर थ्रोट की प्रॉब्लम होगी ना, खिचखिच जो होती है गले में, उसको भी रिलीफ करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। इसके अलावा सूप वगैरह पी सकते हैं, ये भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। ये वायरल के जो सिम्टम्स होते हैं, कोल्ड एंड कफ के सिम्टम्स होते हैं, उनको कम करने में, और आपको जल्दी रिलीफ मिलेगा। प्रिवेंशन के लिए हमेशा ध्यान रखें, जो बीमार व्यक्ति है उससे आपको दूर रहना है। क्राउड में, भीड़ में जाने से आपको बचना है। सनलाइट लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सुबह की 10 मिनट की भी आप सनलाइट ले लेंगे तो इट्स मोर देन इनफ, और आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रांग भी बनाएगा और आप जल्दी जल्दी बीमार नहीं पड़ेंगे। और अगर आपको थोड़े बहुत भी सिम्टम है या इन्फेक्शन है किसी भी तरीके का, वो भी जल्दी ठीक हो जाएगा। इसके साथ साथ हल्की फुल्की एक्सरसाइज करते रहिए, वॉक करते रहिए, जिससे कि आपकी बॉडी का स्टैमिना बढ़ेगा, स्ट्रेंथ बढ़ेगा। अगर आपको कमजोरी महसूस हो रही है, चक्कर आ रहा है, वीकनेस लग रही है, तो फिर आप थोड़ा रेस्ट करिए। आपकी बॉडी की सुनिए, आपको जैसा महसूस हो रहा है वैसा करिए। रेस्ट भी प्रॉपर लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप बीमार हैं फिर भी पूरा दिन लगे हुए हैं, ऑफिस जा रहे हैं, घर का काम कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा अपने आप को
जो है इस तरीके से परेशान नहीं करना, अदरवाइज आपकी बॉडी को हीलिंग के लिए समय चाहिए होता है। जब आप बीमार होते हैं तो आपकी बॉडी को और ज़्यादा रेस्ट की ज़रूरत होती है, तो रेस्ट भी आपको प्रॉपर एडिक्वेट लेना है। और जितनी भी विटामिन सी से भरपूर चीज़ें हैं वो आपको ज़रूर खानी है। इससे हमारा इम्यूनिटी बढ़ता है और हम जल्दी जल्दी बीमार नहीं पड़ते, और बीमार भी पड़ गए तो जल्दी ठीक हो जाते हैं। विटामिन सी में सब लोग जानते हैं संतरा हुआ, मौसमी हुआ और लेमन हुआ, ये सारी चीज़ें जो है आप इनटेक कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्रेगनेंसी केयर इंडिया को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, और आपके आने वाले बच्चे के लिए मॉम किड एक्सप्रेस को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि वहाँ हम बच्चे से रिलेटेड वीडियोस जो है वो अपलोड करते रहते हैं।